सारी रात भी दे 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 सोते तो हो नहीं आप। चलो गुड मॉर्निंग बोलो, गुड मॉर्निंग बोलो, गुड मॉर्निंग बोलते है बदमाश। कराओगे आप मिल्क पनीर कर्ड और कुछ ले गया ना पियो, बनाना भी ले आएंगे हम। और क्या लाओगे? वाटरमेलन, अगर मिला तो वाटरमेलन ले आएंगे। याद से लाओगे सारी चीजें, पापा की तरह भूल तो नहीं जाओगे? आपने कितनी काउंट की है? काउंट करके बताओ। मिल्क कर्ड पनीर बनाना एंड वाटरमेलन। वाटरमेलन। मेरा वाटरमेलन तो ये रहा। अरे लूट लिया मैं बेटे को लूट लिया। बेटे याद से लेकर आना, पापा के जैसे भूल मत जाना सारी चीजें। भूल गए दिखाओ, फिर बताती हूँ आपको। क्या किया आपने? क्या किया? क्या कर रहे हो आप क्या कर रहे हो? अब बदमाश चुचू कर दिया। सुसु करके बताते बेटा मम्मा शी। आराम से उठा दे। हाँ मम्मा ची कर दिया, ची। चलो खड़े हो जाओ, चुचू कर दिया। इनको यार रख ले कभी। कहाँ? थोड़ा सा मतलब इनको आप हाथ लगा के देख ले, इनको फील सी आ जाएगी कि हाँ देखो अब मेरा हो गया सिलेक्शन। नहीं सिलेक्शन तो हो गया, बढ़िया बात है मतलब, लेकिन कभी अब मैं 1-2 साल उल्टी पड़ी यार, इनको ऐसे हाथ लगा देगी ना तो इनको फील आ जाएगी। अब मैं 2 साल कुछ नहीं पढ़ने वाले। कूड़ी होती है ना जहाँ पे गाँव में कूड़ा, तुमने देखी है कूड़ी? 12 साल में तो आदमी ये बोलते हैं कि उसका भी टाइम आ जाता है, उसको भी पलट देता है आदमी, उसको भी एक जगह से दूसरी जगह कर देता है। तुम इन किताब क्यों 12 साल का टेंडर होता है वो? नहीं 12 साल का टेंडर नहीं, मतलब एक इट्स लाइक ए प्रोवर्ब। ठीक है, कहावत है ही। ऐसे मत, प्रोवर्ब कहते होंगे ना कहावत को। हमारे वहाँ तो कहावत ही हमारे वहाँ तो कहावत ही कहते हैं, प्रोवर्ब गुराना में ही कहते हैं। तेरी अरे कुछ तेरे भी गुराना गुराना हमारे यहाँ का मतलब, मैं अपने यहाँ की बात कर रही हूँ लोकल की, हमारे यहाँ तो कहावत ही कहते हैं बड़े बुजुर्ग। प्रोवर्ब हमारे वहाँ पढ़े लिखे, जाट कॉलेज काफी पहले से है तो लोग पढ़े लिखे। हाँ सब PhD MSc। मैं ये कह रहा हूँ एक काम कर दो मेरा। मैं नहीं करने का बिल्कुल। कर दो प्लीज, कर दो, भला होगा। बिल्कुल नहीं, भगवान आपको दुआएं देगा। अब भगवान की दुआ ऑलरेडी मेरे साथ है, मैं कुछ पाप नहीं करेगा भगवान मुझे दुआएं देगा। मैं दुआ दूं? 10 रुपए मांग रहे, भगवान दुआ देगा, ये करा वो देगा। 10 रुपए चाहिए हमारा अकेले ले। मैं दुआ दूंगी आपको। नहीं बीवी को भी दुआ दे सकती है क्या? कर दो ना प्लीज। क्या पहले वो तो डिपेंड करेगा, काम बताओ पहले तो मैं बिल्कुल भी प्रॉमिस नहीं करता। ये क्यों काम यार, मैं ऑलरेडी काम मैं कर रहा हूँ भाई, मैं देख नहीं रहा कि मैं काम कर रहा हूँ। हाँ जी, मेरा बैग उतार दो। कौन सा बैग? जो ऊपर रखा हो सूटकेस कपड़ों का। वो वहाँ इतने ऊपर? हाँ। किसने रखा था? आपने, प्रेगनेंसी से, तो मेरी डिलीवरी से अच्छा ओके। तो जब मैंने इतना काम कर दिया रखने का तो उतारने का काम मैं क्यों करूँ? उतार तुम खुद कर दो ना, कर दो ना प्लीज। अरे यार मेरे पास टाइम नहीं है इतना कि मैं तुम्हारी प्लीज सुनो रही, मतलब अननेसेसरी के काम है यार ये, तुम ऊपर रखवा है क्यों तुमने? अरे उसमें मेरे महंगे वाले सूट है शादी। तो महंगे वाले सूट कहाँ जा रहे हो तुम पहन के? और मैं जब तुम्हें 3 साल तक शादी के बाद तुम्हें मैंने सारे सूट पहने।
अच्छा ठीक है। तो कितने साल वरुष का 1.5 साल की होने वाली है, उससे पहले रखवाए थे तुमने? तो 1.5 साल में जब तुम्हें जरूरत नहीं पड़ी तो क्या अरे जब मैं घर पे ही रहती थी, अब मैं क्या करूँगी? तो हाँ जाया करो जॉब पे 10-15 दिन में मेरे आ जाएंगे ट्रेनिंग, फिर मैं जाऊंगी तो फिर महंगे कपड़े पहनने होते हैं जॉब पे। मुझे 4 साल हो गए जॉब पे जाते हुए, मैं तो महंगे कपड़े पहनने क्या कर दो ना। नहीं, तो मैं तो उसके बदले में कुछ देती हो तो व्लॉग बना रहे हो, वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है? Oh shit। अच्छा चल, वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है तो बढ़िया है। तो जो तुम मेरे से पैसे मांगते रहते हो, अपने दिखाते रहते हो लोग तुम्हें, क्या? उनको मत मांगना। कौन से? जो भी तुम फालतू के वो अनरियलिस्टिक वो 2-2.5 लाख फालतू- रुपए बोलते हो, अनरियलिस्टिक वो मतलब सच वो है। उनको मैं वो मानता नहीं सच है। वैसे, मतलब अच्छा। मुझे लगता नहीं मैंने कभी ऐसे लिया होगा, बट फिर भी चलो मैं मान लिया कि मैंने तुमसे उधार लिया। उधार लिया ही है, वो हर बार यही बोलते हो कि दे दूंगा बेटा, और पिछली तो बार मैं अभी 1000 बोल रहा हूँ ना अरे कि हाँ मेरे 1000 रुपए तो दो पहले, वो तो बाद की बात, पहले मेरे 1000 रुपए दो। 1000 रुपए तो मैं दे दूंगा, वो तो छोटी सी बात है। सुनो मेरी बात, मैं ये कह रहा हूँ जो तुम फालतू के वो मांग रहे हो ना मेरे ऊपर, उधार चढ़ा रखा है तुम, वो रहने दो। मैं उधार दूंगा तुम्हारा सूटकेस 2.5 लाख माफ कर दो, मैं सूटकेस यार। तो देख 500 रुपए सुन तो 500 रुपए का नीचे से मजदूर ला के ना उतरवा लूंगी। बात ये है कि 500 रुपए तो मजदूर को दोगे, 2.5 लाख में ये है कि मैं तुम्हें दूंगा तो फिर भी नहीं वो माफ करके मत। देख यार वैसे मैं चली उतारना, देख लो अगर मेरी टांग वांग टूट गई। ठीक है, 2.5 लाख मैं बोल रहा था, 50,000 तुम बोल रहे हो ना, तुम्हारे ना मेरे। वैसे तो 1.5 लाख बीच का हिसाब बैठा है, बट 1 लाख माफ करो। ज्यादा नहीं बोल गए आप? 1 लाख में कितने शून्य आते हैं पहले बता दो। 6 हाँ मैं इसकी चाय में मतलब 6 शून्य नहीं आते, 6 टोटल डिजिट होते हैं, शून्य तो 5 आते हैं 1 लाख में। हाँ बेटा बताओ कहाँ चलूं? चलो मैं चाय बना, उतारोगे मेरा बैग? हाँ उतारो पक्का प्रॉमिस? बट ये फालतू और मैं आपको लाइक अगर आपने मेरा सूटकेस मिलता मैं ये डालूंगी व्लॉग में, देख लेना, सोच लेना। क्या है डॉगी? क्या है वो? डॉगी वो दीदी आ रही है उधर, है ना? दीदी है उधर। चलो दीदी को हेलो बोल दो, फ्लाइंग किसी कर दो। वाह वाह, ओए वाह का बच्चा इधर आओ, कम दिस साइड बेटू, कम दिस साइड। पकड़ो पकड़ो पापा को, पकड़ो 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 पापा को, पकड़ो पापा को पकड़ो। जब ये भी बहुत समझदार हैं। ये भी, ये रुको एक सेकंड दीदी, ये भी मतलब ये भी के आपसे कंटिन्यूएशन हो रहा है ना। अच्छा नहीं, मुझे लगा भी के आगे पीछे कोई और हो। ये भी बहुत समझदार है मेरे। बस ये कि मैंने एक गलती करी कि भले इनको जॉब करने का कभी वो शुरू भी मना कर दिया ना, फैमिली रेस्पॉन्सिबिलिटी समझ के। बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन उस टाइम ना मेरी जॉब भी ऐसी थी तो भटकने वाली। मैंने वो सोच के करा था, मुझे थोड़ी पता था मैं एक जगह सेटल हो जाऊंगा। ऐसा कुछ नहीं होता लाइफ भैया, में। वो तो है ही कि आपने जो एक टाइम पे डिसीजन लिया, मुझे तो कॉन्फिडेंस थोड़ा सा बिल्कुल वो हो गया। लेकिन वैसे हमारी लाइफ में ऐसे कोई दिक्कत एकदम मैच्योर है और सब इनकी तारीफ इतनी करते हैं, इतने बड़े घर को संभाल रखा है, कोई भी वो नहीं करता है। ये तो मैं खुद बोलती हूँ, ज्योत्सना दीदी
मतलब 3 साल हो गए, 3 साल में से 2 साल तो लगाओ मैं यहाँ रही हूँ। 2 साल में भैया जितना ज्योत्सना दीदी करती है ना, मैं खुद कहती हूँ कि मैं आज तक मैंने कभी नहीं देखा कि कोई लेडी इतना करती है किसी के लिए। घर में कोई भी आया सबके लिए खाना चाय, पूरा दिन लगे रहना। और ऐसा नहीं एक दिन, मतलब और भाभी कंपैशनेट भी है, हाँ। दूसरे की फीलिंग्स भी समझती है। रिस्पेक्ट ये बहुत कम लोगों में होता है। आप में अपनी फीलिंग समझ आता है, लेकिन दूसरे की फीलिंग समझना ये थोड़ा सा आपके नहीं, तुम्हारी फीलिंग समझने के लिए वो रहना बेटा, तुम अपनी फीलिंग कहीं और समझा रहे हो। अरे यार होता है ना, भाई तुम कहीं और मेहनत कर रहे होंगे समझाने में। अगर तुम भाभी को समझाने में मेहनत करते तो भाभी भी समझ आती है। नहीं, तुम्हारी कोई और सुन रहा है ना, तो तुम्हें ऐसे ही लगेगा कि भाभी सुन नहीं रही। अब मैं बताती हूँ भैया, उस टाइम पे मुझे ऐसा लगता था कि शायद मैंने, हाँ, शायद मैंने मोतीदान करे। भैया तो फ्रेम सेट कर रहे हो। प्रेम सेट करने से सच्चाई नहीं बदलेगी। अच्छा, तो तुमने मोती दान किए हैं, वो मोती है। मैंने दान कर दी इतना तो अच्छा लड़का, इतना केयरिंग, इतना मतलब पैशनेट, क्या मतलब शायद शब्द कम पड़ जाए मेरे पास। जैसे भगवान विष्णु ही आ गए। अरे विष्णु राम जी मिल गए। इसने तो अपने व्रत छोड़ दिए सोमवार के। इसने सोमवार के व्रत को उद्यापन कर दिया कि मुझे तो जो मिलना था मिल गया। हमारी शादी मंगलवार को थी ना। हाँ। मंगल की शादी थी। सोमवार को मैंने बकायदा जाके उद्यापन करके आई थी कि भगवान बस जो मुझे चाहिए था, जैसा मुझे चाहिए था, मुझे बिल्कुल आपने वैसे ही ढाल के दिया इंसान। और आपकी ताई जी कहाँ है? ताई जी कहाँ है? ताई जी कहाँ है? ताई जी ये ताऊ जी कहाँ है? ये तो ताई जी हैं। ताऊ जी कौन है? इसको पता है बट थोड़ा सा वो हो रही है। ताई जी कहाँ है? ताई जी बताओ। अनुष्का, ताई जी कहाँ है? ताई जी कहाँ है बिट्टू? माँ और बाप में डिफरेंस देखो। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं भी बाप हूँ और भैया भी बाप है। अगर माँ कोई ऐसी आपत्ति आ रही है ना, तो माँ अपने प्राण त्याग देगी अपने बच्चों को बचाने के लिए। बाप ऐसा नहीं कर सकता। डिफरेंस होता है यहाँ माँ और बाप में। बाप सोच भी सकता है, मैं ये नहीं कह रहा बाप नहीं कर सकता, बाप करेगा, लेकिन बाप सोचेगा जरूर। माँ बिना सोचे अनकंडीशनल लव होता है, वो एक होता है माँ का। बाप का नहीं होता अनकंडीशनल, ये बात ध्यान रखना। और ये मैं एक एज ए फैक्ट बता रहा हूँ, तो मैं ऐसा होता है। देखो मैं भी बाप ही हूँ, लेकिन अनकंडीशनल लव सिर्फ माँ का होता है। उसने पेट के अंदर रखा है। वो क्या हो रहा है? शादी क्यों नहीं हुई? नहीं, एक्चुअली देखो मेरी इससे शादी हुई है। इससे अच्छी लड़की मुझे जीवन में कभी नहीं मिलती, ना मिली और मिलती भी नहीं। मतलब ये परफेक्ट लड़की। तो कैमरा ऑन हो गया तो दूसरा बाप नहीं, के नहीं, तो वर्ड्स बदल गए। नहीं, अब मैं बोलूंगा ना, पूरे सेंटेंस बोलूंगा। अब ये मतलब परफेक्ट लड़की है जिससे मेरी शादी हुई है। मतलब बहुत अच्छी लड़की है, ध्यान रखती है। खाली सिर्फ ये नहीं कि ध्यान रखती है, सेंसिबल भी है और परिवार का भी ध्यान रखती है, और इसको सही और गलत का भी पता है। सबसे बड़ी बात आज के टाइम में लड़की को ये नहीं पता होता कि सही और गलत क्या है। तो ये प्यार करने वाले भी मिल जाएगी, लेकिन उस प्यार का क्या फायदा कि घर में ये लड़ाई झगड़ा करवाते फिरे। उसको ये नहीं पता हो कि हमारे परिवार के लिए क्या सही और क्या गलत, हमारे फ्यूचर के लिए क्या सही और क्या गलत। खाली प्यार से थोड़े प्यार करने के लिए तो बतेरी दुनिया है, लेकिन एज ए वाइफ बहुत अच्छी है। बट मैं ये कह रहा हूँ कि जो आई एम नॉट परफेक्ट, मैं परफेक्ट नहीं हूँ, मैं अच्छा नहीं हूँ, यहाँ पे है प्रॉब्लम। भाई 2 बजे तक तुम मुझसे बात फोड़ रहे हो। झूठ मत बोल भैया। ऑफिस भी जाना है भैया 10 बजे के बाद 10 डेप्रिवेशन हो गई थी मुझे। 10 बजे के बाद इन्होंने एक दिन मेरे से बात नहीं करी। 10 बजे के बाद ये बोलते थे कि बस अब मैं सोने जा रहा हूँ, सुबह मुझे 5 बजे उठना है। बाद मैं थोड़ा रोमांटिक हो जाता हूँ इसलिए मैं तुमसे बात नहीं करना चाह रहा। ये बोलो ना 10 बजे के बाद मेरे से बात करके अनरोमांटिक हो जाए, फिर वो कहीं और भी टाइम इन्वेस्ट करना। तो नहीं, तुमसे जो मिलने मतलब बड़े प्रैक्टिकल हैं, क्या जरूरत है ज्यादा बात करने की? तुमसे मिलने से पहले मैंने जो अपने पुराने जो अकाउंट थे वो सारे क्लोज कर दिए थे, तो मैं किसी से बात नहीं करता था। वो भी मैं बताऊंगी, वो एक किस्सा है बीच में। तो कभी कभी मैसेज आ जाता है बैंक वालों का कि बैलेंस लो हो गया, तो आप उसमें बैलेंस डालो। वो तो आता है ना भैया, लेकिन मैंने अपनी तरफ से अकाउंट क्लोज कर दिया था। ठीक है, बहुत सही डिस्क्रिप्शन है। तो अच्छा, सुबह लेट फोन करती हूँ मैं, उससे पहले अगर क्या मजाल मेरा 1 घंटा लेट फोन हो गया, क्या आ जाओ
आ जाओ सही कर लो। ओए होए ओए होए। आ जाओ चो चो आ जाओ। मैं पीटो तो चो चो करेगा यहाँ पे रख के सर ऐसे सो करवा रहे। पापा हाँ जी मम्मी मम्मी ये ये डॉगी कैसे करता है? लाइन कैसे करता है? लाइन। और क्रो कैसे करते हैं? स्पैरो। और काऊ कैसे करती है? माँ और पापा फेस कैसे बनाते हैं? ऐसे। और कैमरे में किसने बोला है देख के बनाने के लिए? कैमरे में देख देख और के पापा बना रहे। एक्सरसाइज कैसे करते हैं? ऐसे। ऐसे एक्सरसाइज करते हैं आपके पापा। हाँ। और नानू ऑफिस कैसे जाते हैं? बूम, बूम बूम। बूम। पिक्कू आ जाओ।